महाभारत की कहानी की शुरुआत जिस स्त्री से होती है वो सत्यवती हैं, जिन्हें देखकर हस्तिनापुर के राजा शांतनु मोहित हो जाते हैं। बाद में सशर्त उनकी सत्यवती से शादी होती है। सत्यवती अपूर्व सुंदरी थीं, लेकिन उनके पैदा होने के बारे में सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। दरअसल देवी सत्यवती का जन्म प्रकृति के नियम से हटकर हुआ, क्योंकि इनके जन्म में स्त्री पुरुष का संयोग नहीं हुआ। चलिए जानते हैं देवी सत्यवती के जन्म की इस अनोखी कथा को। प्राचीन समय में उपरिचर नाम के एक प्रसिद्ध राजा हुए। उनकी पत्नी का नाम गिरिका था। एक दिन ऋतुकाल के बाद राजा उपरिचर की पत्नी गिरिका ने पुत्र प्राप्ति की इच्छा से समागम की इच्छा की। उसी दिन पितरों ने राजा को हिंसक पशुओं का शिकार करने के लिए वन जाने के लिए कहा। पितरों का आदेश मानकर राजा उपरिचर वन में गए। वन की सुंदरता देखकर राजा के मन में काम का संचार हुआ और वह अपनी पत्नी की सुंदरता का स्मरण करने लगे। इससे उनका वीर्य स्खलित हो गया। राजा ने सोचा कहीं मेरा ये वीर्य और गिरिका का ऋतुकाल व्यर्थ न हो जाए, इसलिए राजा ने वीर्य को एक पत्ते पर एकत्रित कर लिया। इसके बाद राजा उपरिचर ने अपने वीर्य को पुत्रोत्पत्तिकारक मंत्रों से अभिमंत्रित कर दिया। राजा ने उस वीर्य को एक पक्षी बाज से अपनी पत्नी गिरिका तक पहुँचाने के लिए कहा। जब वह पक्षी रानी गिरिका के पास जा रहा था, तभी रास्ते में एक दूसरे पक्षी ने उस पर हमला कर दिया, जिससे राजा उपरिचर का वीर्य यमुना नदी में गिर गया। उसी समय यमुना नदी में अद्रि नाम की एक अप्सरा शाप के कारण मछली रूप में रहती थी। उसने वह राजा का वीर्य निगल लिया। इसके प्रभाव से वह गर्भवती हो गई। कुछ समय बाद वह मछली मछुआरों के जाल में फंस गई। मछुआरों ने जब उस मछली का पेट चीरा तो उसमें से एक नवजात लड़की और एक लड़का निकला। मछुआरों ने ये बात जाकर राजा उपरिचर को बताई। राजा ने उनमें से लड़के को अपना लिया, जो आगे चलकर मत्स्य राज के नाम से विख्यात हुआ। कन्या के शरीर से मछली की गंध आ रही थी, इसलिए राजा ने उसे मछुआरे को दे दिया और कहा कि आज से ये कन्या तुम्हारी पुत्री होकर रहेगी। एक पुत्री की भांति तुम इसका पालन पोषण करो। यही कन्या आगे जाकर सत्यवती के रूप में प्रसिद्ध हुई। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में हर हर महादेव लिखें और बाकी दोस्तों से भी शेयर करें। ऐसी ही पौराणिक कथाओं के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।